तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे भाई और बहनों और मेरे मित्रों, हम लोग आ चुके हैं वापस बहुत ही ज़्यादा दिनों के बाद, कम से कम 2-3 हफ्ते के बाद, जब मैंने लास्ट अपनी एसफॉल्ट 9 की वीडियो अपलोड करी थी। तो आज हम लोग फिर से वही अपलोड करेंगे। तो पहले आपको एक अपडेट के बारे में बता दें। नया अपडेट आया है एसफॉल्ट 9 का, जिसमें कि नई गाड़ियाँ भी आई हैं। तो हम लोग उसमें जाते हैं पहले। व्हाट्स न्यू, ये देखिए अपडेट। ये 4 नई गाड़ियाँ आई हैं, जिनमें से मुझको सिर्फ एक ही दिखी है, वो है BMW i8 रोस्टर। और एक मुझको नहीं दिखी, बुगाटी भी नहीं दिखी। एक मतलब क्या बोलना, मैं भी एक भी गाड़ी नहीं दिखी, सिर्फ BMW i8 रोस्टर रोड स्टार, क्या बोल रहा मैं भी। तो ये है नई कुछ गाड़ियाँ। चैप्टर 2 टू लोकेट, ये सब। और ये सब क्या है और क्या। The new song have been added to the game to celebrate that J। अच्छा ओके, चलो बढ़िया है। तो गाइस, जब मैंने आपको लास्ट टाइम दिखाया है तो मेरे पास कम से कम कितनी गाड़ियाँ थी, एक मिनट ज़रा मैं देख के आता हूँ, चलिए रहने देते हैं। मेरे पास कम से कम हाँ यहाँ तक थी ये कार डॉज। फिर उसके बाद मैंने 2 हफ्तों में, जब से मेरी ये कार लैम्बोर्गिनी एस्टोरियन जो अनलॉक हुई, वो एक चीज़ से अनलॉक हो गई, इससे डेली गोल्स, जो कि मैंने आपको बताया था कि आपको आप जितने भी कर लेंगे तो आपको ये मिलता है गोल कॉम्बो। तो ये मेरे पूरे हो गए, मुझको सारे मिल गए। तो अब उसके बाद मैंने ये अनलॉक कर ली। और कहीं साहब मानोगे नहीं, ये गाड़ी इतनी मेरे लिए लकी निकली, इतनी लकी कि इसके अनलॉक होने के बाद डी क्लास में ये डॉज के मतलब दूसरा मॉडल है, पर लेकिन उससे कमज़ोर, जो मैंने पहले दिखाया था, ये अनलॉक हुई। और कहाँ गई, उसके बाद ये अनलॉक हुई मेरी BMW होमेज, उसके बाद लोटस, और उसके बाद सबसे मस्त कार अनलॉक हुई पोर्शे 911 GTS, जो कि मुझे बहुत ही अच्छी लगी। इसका कलर्स भी देखिएगा, अच्छे हैं। चलो भैया कलर्स निकालो। ये देखिए, यहाँ से आपकी स्टार्ट होती है, या सॉरी येलो से, येलो, ऑरेंज, सैन, रेड, मतलब डार्क रेड थोड़ा, उसके बाद नेवी कलर, फिर रेड, फिर लाइट ब्लू, स्काई ब्लू, मतलब ब्लैक और वाइट। तो मैंने ब्लैक वाइट कर रखा है। गाइस, ये सबसे लकी कार। तो ये आज हम लोग खेलेंगे, आपको इस गाड़ी को चला के दिखाएंगे, जो कि बहुत ही अच्छी है। और गाइस, अगर आप लोग जो खेलना चाहते हो मेरे साथ, तो आपको मैं क्लब दिखा दे रहा हूँ मैंने, क्योंकि मैंने क्लब लीव करते हैं, उसमें कोई ज्वाइन नहीं कर रहा है। तो ये है गाइस क्लब इंडियन बुल्स। तो अगर आप लोग इसमें खेलना चाहते हो मेरे साथ, तो ज्वाइन करिए और खेलिए इन लोग के साथ। जैसे कि इसमें मेंबर्स में दिखा देता हूँ, क्लब स्टेटस। अरे वाह, ऑनलाइन, ओए होए, क्लब रेस करी जाए। हेलो, क्लब रेस गाइस बहुत बढ़िया होती है। हेलो, एनीवन? ओए आया। इसको बोलते क्लब रेस। सलमान खान क्लब रेस करेगा? क्या नाम है आपका? नाक, क्या नाम है इसका? नाक कुंडूंगी, नाक कटेंगी। हेलो, चलिए मैं क्रिएट करता हूँ, तो यार शायद तो आ जाएगा। ये सबसे लंबी रेस होगी, नॉट इन ए क्लास, बी क्लास में जाओ और अपनी लैम्बोर्गिनी एस्टोरियन के साथ करेंगे। यस।
रिलेटेड क्लब रेस, जल्दी आ जाओ। क्लब रेस करने में मजा आती है। आएगा कि नहीं? प्लीज कोई आ जाए। 4 लोग ऑनलाइन है। डेक्स्टर अच्छा, क्लब का ओनर है, क्लब ओनर। You noob? You are noob. You are a big noob. तो लैम्बोर्गिनी के साथ आराम से, बहुत आराम, इजी है मेरे लिए ये रेस जीतना। तो इसे करेंगे ना तो आपको बहुत सारी वो मिल सकती है नाइट्रोस, जैसे मैंने अभी कह रहा, गोल गोल फ़ायदा उसी का आपको। अरे बच गया, मतलब फुटता आदमी। इससे आपको नाइट्रोस से बहुत ज़्यादा मिल जाएगी। अब जैसे मैं ये करूँगा, ड्रिफ्ट भी उठ जाएगी, एयर टाइम से आपको नाइट्रोस मिल जाएगी, मतलब टाइमिंग ऑफ नाइट्रोस। इसलिए सच में मुझको सबसे ज़्यादा अच्छा गेम लगा आफ्टर पबजी। क्योंकि पबजी से भी अच्छा है ये गेम। खासकर कार लवर्स के लिए, जिनको कार मतलब सुपर कार, हाइपर कार, स्पोर्ट्स कार ये सब बहुत पसंद है, तो उनके लिए एकदम रियलिस्टिक कार होती सारी। ओए ओए ओ लैम्बो, आई लव यू लैम्बो। अभी भी इसकी लिस्ट चल रही है। बीबी पैकेज। अरे इसके, अरे ये टाइमिंग कैसे बढ़ गई इसकी? अरे हाउ? जिसमें डेक्स्टर एस नहीं चाहिए, 255 रुपये दे रहा है। ओके, लिख रहा हूँ सॉरी, आई स्टार्टेड जस्ट नाउ। उसने करा अभी, रिक्रिएट कर देता, रिक्रिएट। काम करते हैं यहाँ बनाते हैं सेंगानिया ना ओसाका। ओसाका यार बहुत छोटी न्यूयॉर्क में। रोम रोम, ये रोम रोम के धागे। चलो सैन फ्रांसिस्को में, सैन का फ्रांसिस्को सिस्के को सब पोर्शे से करेंगे। पोर्शे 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 91 GTS। आजा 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 प्लीज ज्वाइन। वो ज्वाइन कर ले, वो ज्वाइन कर ले। चलिए तब तक मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ, वीडियो टाइमिंग बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। गाइस कोई आए नहीं तो हम लोग वापस से क्लब रेस छोड़ दे रहे हैं। और गाइस ये देखिए मेंबर्स, अली बेचारा। अच्छा
ये है भाई, मल्टीप्लेयर खेला जाए। मल्टीप्लेयर या फ्री खेलते हैं। ये है क्या इसमें? लोटस। अरे वाह, ये गाड़ी मुझको चाहिए। सारी गाड़ी आ गई, मेरी सारी गाड़ियाँ। यस, ये लंबोनी है क्या? नहीं है। इससे खेलेंगे आज। इससे ओए, कितनी प्यारी गाड़ी है। मुझे इसकी गाड़ी सबसे अच्छी वो लगती है, बैक लाइट्स। ये देखिए कितनी प्यारी बैक लाइट्स है। और इसका हुड खासकर, अब हुड अगर आप लोग समझ नहीं पा रहे तो मैं बता दूँ हुड क्या है। ब्रूस। अरे नहीं चाहिए भैया, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। ब्रूस जाओ। देखिए ये, अरे रुक जा, नहीं चाहिए। लॉक पर कर ले। ब्रूस, ये जो देख रहे हैं आप, ये चीज़ इसको हुड कहते हैं। ये मुझे सबसे बेस्ट लगा, सबसे बेस्ट, सबसे बेस्ट, बेस्ट एंड बेस्ट चीज़। हाँ तो ब्रश, इसके टायर्स की गाइस बहुत अच्छे हैं। चलिए करते हैं। क्या हुआ? एनीवन? अरे चलो भैया, चलो चलो चलो, घुसो घुसो, अरे घुसो रेस्टोरेंट के साथ। ओ भाई साहब, अंकल जी J50 अनलॉक कर लिए। Oh no, oh no, oh no, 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 oh no, oh no, oh no। J50 मुझको भी अनलॉक करनी है। मैं भी बहुत कंप्लीट हूँ J50 कंप्लीट करना मतलब नियर हूँ J50 के। ये तो यार J50, अरे यार इसमें नहीं होता क्या? तभी लैम्बो इज द फास्ट। ये जी की गाड़ी लगता दम नहीं है। J50 ड्रिफ्ट नहीं मारनी वरना। अरे थोड़ा थोड़ा ले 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 ले, स्पीड ले ले। निकल जाएगा, उधर से निकल जाएगा वो गाड़ी। गधीरी क्या कर रही लैम्बो? मुझको बहुत भरोसे से चुना है मैंने लैम्बो। प्लीज ऐसा मत करिए लैम्बो। जब बात लैम्बो, हाय हाय बंदर आ गया। ओए होए, बंदर ने घर पे तहलका मचा दिया धड़ाक से। यहाँ पे वो नहीं लगानी नाइट्रस, वरना अपन पानी चला जाएगा पानी में। नो ब्रो, नो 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 नो, हम आपकी इज्जत कर रहे हैं। इज्जत करते हैं आपकी हम, तो प्लीज विनर विनर चिकन डिनर। नहीं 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 नहीं, अभी खुशी नहीं मनानी। कभी भी जीत के पहले खुशी नहीं मनानी चाहिए। अरे पता तो हमारी चाची को बंदर आ गए हैं। फरारी J50, ये 2 मिनट पहुंचा मैंने, 1 मिनट में। J50 आई लाइक इट। J50 आई लाइक यू। हाँ फिर से 255 दे रहे हो गधे। हा हा हा,
कौन है? जस्ट क्रिएटेड। हाँ बेटा तुम्हारी ऐसी तैसी। इस पर रेस्टोरेंट से की इससे चलो पोर्शे से हो जाए। पोर्शे पोर्श। ओह नो ओह नो ओह नो नो नो। आज इस बार ये ले जाएगा, इस बार ये ले जाएगा। एस्टोरिन से भी खेलना है। कैसे पता है? एक एस्टोरिन की एक बात खराब है, इसमें 5 स्लॉट्स होते हैं उसके। क्या कहते हैं उसको? पेट्रोल की है। तुम भाई तुम ले जाओ। पोर्शे आई लव यू। हाँ थैंक यू भाई। वो भी कह रहा होगा किस रेसर से पाला पड़ गया मेरे को। सच में गाइस वो भी कह रहा होगा किस बढ़िया रेसर से पाला पड़ गया मेरा। वैसे मुझे ये पोर्शे की एक चीज़ अच्छी लगती है, ये तो जिस तरह का इसका स्पॉइलर निकल रहा है वो बहुत ही ओपी लगता है, बहुत ज़्यादा। ये ले गया, फिर ये यहाँ से ले जाएगा, पर लेकिन हम भी कम नहीं। बागी स्टोरेज रुक जा, मैं तेरे पीछे हूँ, थोड़ा जगह दे दो। नाक का टम बड़म, जो भी नाम है तुम्हारा, नाक का टम बड़म। फिर उसका करेक्शन गया। इसलिए कह रहा है वोडाफोन मत लिया करो, वोडाफोन धोखा देने वाला है। लगता है ये गरीब है। सॉरी भाई अगर गरीब नहीं होगा ये। अरे भैया मेरे मुंह से निकल गई। कितने हैं? 5-6। कोई नहीं, इस बार तू ले जा, अगली बार मैं ले जाऊंगा, ठीक है? वैसे गाइस पोर्शे भी अच्छी करती है, कोई तो राय नहीं, पर कोई बात नहीं। ओए जीत के हारने वाले को बाजीगर कहते हैं। और ठोको। कितना हो गया? कह रहा 18। सॉरी 5 मेंबर ऑनलाइन है। 1 वर्सेस what? Oh no, oh no, oh no, no, no. Anyone online join? Ha ha. Why are you at the red Dexter? Lol. Because I'm Dynamo. बढ़ते हम क्रिकेट करते हैं। Sorry, just created a club race. ओहो नाइस। तुझको भी जल्दी अनलॉक करूँगा J50। नहीं खोलना, हट जा। Join now. Joining.
J50 वर्सेस एस्टोरियन। यार इसने ये जो गाइस कर्व वाला चूज करा है ना, बहुत घटिया चीज है ये। बता रहा तुमको, रुक जाओ। बहुत शौक है J50 का ना। और गाइस बताओ, मैं इससे हर चीज, इससे मैं लैम्बोर्गिनी और एस्टोरियन में क्यों, मतलब एस्टोरियन और J50 से मैं क्यों जीत जा रहा हूँ? क्योंकि गाइस मेरी जो एस्टोरियन की पावर है, मतलब लैम्बोर्गिनी की, उसमें जो दे रखा है, इसमें पिकअप टाइम बहुत अच्छा है, स्पीड पिकअप। फरारी बस उसी में बात खा जाती है। इसका स्पीड पिकअप टाइम बहुत बढ़िया होता है, बहुत ज़्यादा। भाई साहब ठुक गए, वाह। पिकअप में गाड़ी ले जाती है हमेशा ये, जबकि उसकी रैंक ज़्यादा है एज कम्पेयर टू मेरी कार की। भैया नहीं, उसकी अभी भी रेस चल ली। 1 मिनट 26। वाह भैया, पहले गाड़ी चला सीख लो फिर आना, ठीक है? पहले भैया इसको जरा थोड़ा सा पेट्रोल पिला देते हैं, पेट्रोल। गुड बाय, चुप बैठ जा। काश स्किप हो जाए। कम विद निज़्मो, चलो हो जाए। निज़्मो से आ जाओ, जाओ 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 जाओ। निज़्मो कहाँ गई मेरी निज़्मो? ये निज़्मो। क्रिएट, आई एम रेडी रेडी रेडी। मैं अपना पहले फेवरेट कलर लूँगा, मेरा प्यारा फेवरेट रेड। निशान निस्मो। अब कई स्टिल जिसमें बोल के पता चले वो उठा ली। कौन सी थी वो? निशान GTR डिस्मो, डिस्मो है ना, डिस्मो निशान GTR। ओहो, oh no, oh no, oh no। साली गाड़ी की वो देखो कितनी ज़्यादा है। जो मेरे मार्क्स है, प्यारी शर्बुलेट। वो साढ़े है, मैं क्रिएट करूँ। कर मारो, खींच क्रिएट। क्रिएट मतलब क्रिएट करेंगे। तो चलिए गाइस, इस वीडियो की ये आखिरी रेस होगी। अरे रेस ने बना दिया। आ जाओ आ जाओ, डिस्बो के साथ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ओ ब्रो, भाई साहब इसकी रैंक बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। हम छोटे बच्चे हैं। बहुत ज़्यादा।
अरे 3 लाख, अरे ठुक जा ठुक जा, ब्रेक हो जा ब्रेक। टूट जा। कहाँ जा रहा भैया? ओए फाइनल लैप। तो चलिए गाइस, अगर आपको इस वीडियो को मज़ा आया हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। टिल देन टेक केयर एवरीवन एंड बाय बाय।